जानवी जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। जानवी जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। जानवी जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। जानवी जी, आपको रिंगटोन पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके प्यारा सा कमेंट कीजिएगा। धन्यवाद।